वाओ, ये देखो कितने सारे खिलौने हैं हमारे पास। ट्रॉली वाले ट्रैक्टर, टॉयज एंड टिप्पर। वाओ, आज बहुत सारा मजा आने वाला है। आज खेलेंगे हम एनिमल्स के साथ टक्कर टक्कर। तो चलो, सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करो, तभी मैं वीडियो चालू करूंगा। और चैनल वीडियो को लाइक भी करो। हाँ, कर दिया। ओ, मजाक कर रहा हूँ। तो चलो आज स्टार्ट करते हैं छोटी वाली गाड़ी से। ये देखो यहाँ है। ओ, इसको देखते हैं। और यहाँ से छोड़ दिया और ये गिर जाता है। नहीं गिरा, बस चोट लगी है। चलो इसको रखते हैं साइड में, कुछ और ट्राई करते हैं। और यहाँ पर है टिप्पर। चलो इससे ट्राई करते हैं एनिमल्स को गिराने के लिए। और यहाँ से छोड़ दिया। ओ, ये तो फिर रहा है, नहीं जा पा रहा है वहाँ पर। और एक और बार, और फिर रहा है। एक और बार ट्राई करते हैं। ओ, गिर गया। चलो कुछ और ट्राई करते हैं। इसको भी साइड में रख देते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लाता रहूँगा। तो चलो इस टॉयज से ट्राई करते हैं। ओ, वहाँ तक पहुँच गई लेकिन गिरा नहीं। ओ, फिर से एक बार, अब गिर जाएगा। नहीं गिरा। और एक बार ट्राई करते हैं। चलो इसको साइड में रख देते, किसी और गाड़ी से ट्राई करते हैं। ओ, वाइट, बहुत बढ़िया कलर। तो चलो इससे ट्राई करते हैं। गिराने की कोशिश ज़रूर करेंगे हम एनिमल्स को। ये देखो गिर गया चीता। वाओ, तो चलो अब इन एनिमल्स को कहीं और शिफ्ट कर देते हैं, ट्रैक्टर एंड टिप्पर में ले जाकर। तो चलो येलो वाले से ट्राई करते हैं। और इसके अंदर हम कौन सा एनिमल्स डाले, कौन सा जानवर। ओ, चीते को ही रख देते हैं। चलो, और रख दिया। और यहाँ से इसको लेकर जाते हैं। चलो निकल गई। और फिर से गिर रहा है, ये देखो। और हम इसको वहाँ पर ले जाकर शिफ्ट कर देते हैं, उसकी जगह पर। ये देखो रख दिया। चलो कुछ और ट्राई करते हैं। बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो और वीडियो को भी लाइक करो। तो चलो इसके अंदर कोई और एनिमल्स डालते हैं। और यहाँ पर तो जिराफ लग रहा है। ओ, बैठेगा ही नहीं, बैठ गया। चलो ट्राई करते हैं इसको वहाँ तक पहुँचाने की। लगता है गिर जाएगा। और रिवर्स लेते हैं और यहाँ से निकलते हैं। ओ, गिर रहा है, गिर रहा है। और गिर जाएगा। नहीं गिरा। चलो गिर गया। देखो मैं कह रहा था ना गिर जाएगा। और ये फिर से गिर गया। देखो मैं कह रहा हूँ गिर जाएगा, ये नहीं रुकेगा। इसकी टांगे बहुत लंबी लंबी है। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं और टिप्पर के अंदर बड़े एनिमल्स को डाल देते हैं। ये देखो यहाँ पर है, मरेगा बोलता है, मरेगा। ओह, इसको उठाया और इसको इसके अंदर रख देते हैं और वहाँ पर ले जाकर शिफ्ट कर देते हैं। तो चलो निकल गई हमारी गाड़ी। ओके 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 ओके। ओह नो, यहाँ पर रख दो। हाँ, यहाँ पर। चलो इसको भी रख देते हैं। ओह, सबको गिरा दिया। बहुत ज़िद्दी जानवर है ये। चलो अभी इन सारे एनिमल्स को भी वहाँ पर रख देते हैं फटाफट। और रख दिया। और अभी हम कुछ और ट्राई करने वाले हैं। फ़िलहाल तो यही देखो। आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। आप लोग वीडियो देख रहे हो लेकिन सब्सक्राइब और लाइक नहीं कर रहे हो, कर दो यार। आपका छोटा भाई हूँ मैं। ओ, चलो इन सब को इसके अंदर रख दिया और वहाँ पर ले जाकर उनको छोड़ आते हैं। फिर और हम कुछ और नया ट्राई करने वाले हैं। ओह, चलो इनको एक एक से उतारते हैं। ओह, आराम से चोट ना लग जाए इनको। अरे टिप्पर उठ रहा है, बहुत वजनदार एनिमल्स है ये जानवर। चलो इन सबको यहाँ पर रख दिया और आपस में अभी गाड़ियों की टक्कर लगाएंगे। ये देखो यहाँ से कौन सी गाड़ी चलती है। और टिप्पर पीछे चल रहा है, 4 व्हीलर आगे चल रही है। वाह, बहुत मजा आने वाला है इनके साथ में। चलो अभी टिप्पर में बहुत पावर आ जाएगी। ये देखो सब गाड़ियों को एक साथ लेकर आके धड़ मार दे। वाह, चलो अब इन सबको देखते हैं एक बार। ये देखो कैसे खेल रहे। प्यारे बच्चों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद। अपने मम्मी पापा को मत सताना और पढ़ाई करते रहना। टाइम निकाल कर मेरी वीडियोस भी देखते रहना। ओके, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। बाय।
ओके, थैंक यू।